विंटर सीजन में अक्सर लोगों को कफ एंड कोल्ड की शिकायत होती है। कफ और बलगम को दूर करने के लिए ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च एक प्रभावशाली नेचुरल रेमेडी है, क्योंकि इसमें एंटीबैक्टीरियल, एंटी इन्फ्लेमेटरी और एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टीज होती है। ये म्यूकस को लूजन और क्लियर करने में मदद करती है और रेस्पिरेटरी सिस्टम को साफ रखती है। हेलो, मैं हूँ डॉक्टर प्रतिभा जैन। वेलकम टू प्रतिभाज वेलबींग वंडर्स। कफ और बलगम के लिए ब्लैक पेपर यूज करने के तरीके जान लेते हैं। 1/4 टीस्पून ब्लैक पेपर पाउडर को 1 टीस्पून हनी के साथ मिक्स करें। इस मिक्सचर को दिन में 2 से 3 बार खाएं। हनी थ्रोट को सूदिंग इफेक्ट देता है और काली मिर्च बलगम को डिसॉल्व करने में मदद करती है। ब्लैक पेपर टी बनाने के लिए 1 कप गर्म पानी में 1/4 टीस्पून काली मिर्च पाउडर और ½ टीस्पून जिंजर पेस्ट डालें। इसे 5 से 7 मिनट्स तक उबालें, फिर हनी और लेमन मिलाकर पिए। ये टी बलगम को लूजन करती है और ब्रीदिंग को इजी बनाती है। ब्लैक पेपर और टर्मरिक के लिए 1 ग्लास दूध में 1/4 टीस्पून ब्लैक पेपर और 1/4 टीस्पून हल्दी मिलाकर गर्म करें और सोने से पहले पिए। हल्दी और ब्लैक पेपर दोनों की एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज बलगम और थ्रोट इन्फेक्शन को दूर करती है। स्टीम इनहेलेशन विद ब्लैक पेपर। 1 बोल गर्म पानी में 1 टीस्पून ब्लैक पेपर पाउडर डालें। टॉवेल से सिर ढक के इस स्टीम को 5 से 10 मिनट तक इनहेल करें। ये नेजल कंजेशन और चेस्ट कंजेशन को कम करता है और म्यूकस को क्लियर करता है। ब्लैक पेपर और तुलसी काढ़ा बनाने की विधि। 5 से 6 तुलसी के पत्ते, 1/4 टीस्पून ब्लैक पेपर और ½ टीस्पून जिंजर को 1 कप पानी में बॉईल करें। इसे छानकर गरम गरम पिए। ये इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और बलगम के साथ साथ खांसी रोकने में भी मदद करता है। दिन में 2 से 3 बार इन रेमेडीज में से कोई एक का जब तक कफ और बलगम रिड्यूस ना हो जाए यूज करें। इसे सुबह और रात को लेना ज़्यादा इफेक्टिव होता है। ध्यान रहे, अगर आपको एसिडिटी या स्टमक अल्सर्स का प्रॉब्लम है तो ब्लैक पेपर को मॉडरेट क्वांटिटी में कंज्यूम करें। छोटे बच्चे और प्रेग्नेंट वीमेन डॉक्टर की सलाह के बाद ही यूज करें। ये रेमेडीज नेचुरल और इफेक्टिव है, जो बलगम और खांसी को जल्दी ठीक करने में मदद करती है।